मेरे पास एक होंडा ओवरा आया है। इसका जो इशू है, क्यूसी कंप्लेन है। इसका जो पावर स्टीयरिंग है, स्टीयरिंग में नॉइज़ आ रहा है। तो गाड़ी रनिंग करके अभी चेक करेंगे इसको। गाड़ी को पहले करते स्टार्ट, फिर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। स्टार्ट हो गया है, अभी इसको रनिंग में डाल के चेक करते हैं क्या इशू आ रहा है। हाँ, इसमें नॉइज़ आ रहा है, देख सकते हैं। जैसे गाड़ी रनिंग में है तो अभी इसको गियर शिफ्ट करके चेक करते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है, तो इसके लिए हम लोग को ये स्टीयरिंग जो है खोलना पड़ेगा। तो खोल के फिर इसको लुब्रिकेंट ग्रीजिंग करना पड़ेगा, तभी ये करेक्शन हो पाएगा। इसके लिए पूरा स्टीयरिंग कॉलम को ही रिमूव करना पड़ेगा, तो फिर ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे खोलते हैं। बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है, देखिए बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है। तो अभी इसको करेक्शन करेंगे, देखते रहिए। खोलने के लिए फर्स्ट तो हमारा स्टीयरिंग सीधा है क्या वो चेक करना पड़ता है। पहले स्टीयरिंग को सीधा करके फिर स्टीयरिंग कॉलम को आउट करना पड़ता है, नहीं तो स्टीयरिंग कॉलम का जो हमारा जो स्टीयरिंग के नीचे कॉलम स्प्रिंग लगा है, क्लॉक स्प्रिंग डैमेज हो जाता है। तो इसलिए इसको ध्यान में रखते हैं। गाड़ी को लॉक करके लेना है, फिर स्टीयरिंग को लॉक कर देना है, फिर स्टीयरिंग को लॉक करके फिर इसको धीरे धीरे सारा कुछ निकलना है। स्टीयरिंग कॉलम गाड़ी से रिमूव कर दिया है, देखिए फुल स्टीयरिंग कॉलम खोल दिया है, पूरा कपलर कनेक्शन वगैरह। इसके बाद ये पावर स्टीयरिंग टॉर्क मोटर, उसके बाद स्टीयरिंग मोटर कंट्रोलर, पावर स्टीयरिंग पूरा खोल दिया है। इधर ग्रीजिंग होगा, ये पूरा ये जो प्लास्टिक का फाइबर दिख रहा है प्लाईवुड, ये पूरा माइनस हो गया है, घिस गया है और ग्रीस भी सूख गया है पूरा। ये हमारा हाउसिंग है, अभी ग्रीजिंग प्रॉपर भी करेंगे तो ओके हो जाएगा। देखिए पूरा खोल दिया है इसको, अभी तो ग्रीजिंग होगा, क्लीन करके उसके बाद ग्रीस डालना है, नहीं तो फिर से पहले जैसा हो जाएगा। अभी इसका कनेक्शन प्रोवाइड करना है, क्योंकि हमारा स्टीयरिंग कॉलम ग्रीजिंग हो चुका है पूरा। कनेक्शन प्राय प्रॉपर्ली हो चुका है। अभी ब्रेक पे दिल का कनेक्शन भी डाल दिया। अभी इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे। स्टीयरिंग हमारा ग्रीजिंग हो चुका है, अभी कोई एबनॉर्मल नॉइज नहीं आ रहा है। देखिए प्रॉपर्ली फिटिंग हो चुका है सब कुछ। नीचे का ओनली कवर इसका बाकी है लगाना, बाकी सारा ओके है। गाड़ी रनिंग है, देखिए पहले जैसा नॉइज आ रहा था बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल ओके है। अभी एसी भी ऑफ करके रखा है, कोई नॉइज नहीं है, गाड़ी स्मूथली चल रहा है। ऐसे करके आप लोग गाड़ी को अगर प्रॉपर्ली ग्रीजिंग करेंगे तो 2-3 साल में कुछ भी नहीं होता है। इसलिए इसको थोड़ा थोड़ा लुब्रिकेशन करना है गाड़ी को, तो प्रॉपर्ली काम करता है। इसका ग्रीजिंग हार्ड हो जाता है, जिसके कारण काम छोड़ पकड़ करता है, नॉइज़ बहुत आता है, गाड़ी चलाने में बहुत नॉइज़ आता है। तो अब इसका सॉल्यूशन यही होता है।